लास्ट टाइम बर्तमान आम निजे किसी ना बण देखिपे रत्न से जाऊ वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जय जगन्नाथ। मु आशा करुँची आप भल थे। तो चलतु आज गोटे नुआ वीडियो स्टार्ट कर जोड़े कि हूँ मयूरभंज रही टुंकी। तो जगह ना हूँ टुंकी वाटरफॉल। तो ये बण भितर रही आम 6 जन सांग आज जाऊँ। तो चलतु आज आम बुला जावा से टुंकी जगह को जो मैंने बर्तमान मो चैनल को नुआ सब्सक्राइब करना। तो प्लीज से सब्सक्राइब कर दिंतु और पाखर बेल आइकन को क्लिक कर दिंतु और शेयर करूँ कमेंट करूँ। तो आजकार पागटा भी आप देखिपे बर्तमान पूरा मेघुआ अच्छी मेघ बर्तन होता जस्ट ठिया होती जस्ट ए बाहरली पुणी मुझे विश्वकर्मा को विसर्जन दिया चलती आप देखिपे। जाऊँ मोट्रिकर जाऊँ देखो कौन भाया स्पीड पारे कि आम दी सांग केमती कथबार्ता हो जाऊँ गाड़ी चिंता बर्तमान पाखापाखि हो गले आम चलीचे से गाँ रास्ता चलीचे बुली बुली जाऊे पिच रास्ता एंड स्टार्ट है जंगल रास्ता। अच्छी बर्तमान देखिपे क्लाइमेट पूरा बढ़िया अच्छे। ओह भाई की लोकेशन ओह जबरदस्त लोकेशन। आप देखते बादल पूरा पहाड़ को लगी रही एपट भी लगी रही पूरा पट पूरा सारा पहाड़ देखिपे। बर्तमान से ही एरिया को आम एंट्री करुचे बहुत बढ़िया थी लगुच बहुत बढ़िया थी भाई लोकेशन पूरा अलग प्रकार भाई। केवल बाइक भाई नहीं आसपारे आउ कि आसपार ये खाली पथर पड़ी। अरे बाप रे रास्ता ना पत्थर अच्छी खाल अच्छी भाई भगवान मालूम पुणी रास्ता सरीगला ना कौन। भीतर अच्छी तो भाई मैंने बर्तमान आगू जापर बर्तमान एंड है रास्ता देखिए आगू कौन अच्छी। बहुत कष्ट पर बहुत समय पर आसी पहुँचलु जगह भाई मैंने बर्तमान जगह अरेंज कर जहाँ पछू रखिए आम से फिस्ट करिया। तो बर्तमान झरणार भी पानी भी संग्रह करा देखिपे पाइप द्वारा ही। अच्छा आम बर्तमान जे झरना देखिए जा ओ अच्छा सपोर्ट देखिए जा रास्ता जावाई बहुत खराब गछ देहर जावाई पड़ो
ସେଠି ପହଞ୍ଚିଗଲି। ମତେ ଚପଲ ଖୋଲି ଉପରୁ ଯାଆନ୍ତୁ, ତଳରୁ ଲେଖା ହେଇଛି ତେଣୁକରି ଚପଲ ନେଇକି ଆସିବେ ନାହିଁ। फाइनाली पहुँच जाइए मेन झरणार कि व्यू वाह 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 वाह। वाह बर्तमान आम निजे किचे ना बणर देखी पार्थ के रसुण छेंचा हो भाई मोर छेचुचु पूरा जोश गाधे आसिक तो आज आम भोजी करे पूरा अलग प्रकार आदिवासी खाद्य खाइबा देखा जाऊ के ना एका कथा पियाज छेचुचु पियाज पड़े लाभ किछ देखी छड़ा देखो तो आम मेघ डर के स्पीड काम करछे भाई मोर लास्ट दांत नगे देला के देखो आम के टाइप चलती वर्षा को देखिए आम कम कर बर्तमान आम डायरेक्ट सब गुड़ी देले सोरिष तेल दिया सरला मसला डायरेक्ट हल्दी खाली काटी दे साइड देखो तो झरणा चलती मैंने ये बसिक आम ये कर खाली गैस आने भी आज ये परिस्थिति से मजा तो समस्त करें ना तो बर्तमान देखो के कष्ट आम निआ लगे पेट्रोल डेगी लगे निआ भाई के समय कि प्राय 15 ରୁ 20 मिनट चिकन बासना किंतु भल बाला बढ़िया बढ़िया सेंट हो गुटा अधा गुटा रसुण पड़ सेंट बढ़िया हो जमा जमा निआ रे भाई चिकन पुड़ी दो ना कि चिकन पके दो चिकन जोड़े जो चिकन 85 दिया चिकन पूरा रेडी बर्तमान चिकन सेंसडा पेटी नहीं की जो कैरेट नहीं की जो बड़ा पिकनिक हमारा ना चिकन सेंसडा बढ़िया के बहुत सुंदर ना घरे बने खा चिकन किंतु पारी ठीक ठाक अछि ना कर गछ बहुत सुंदर तो देखि पारथि हमें बनर करलु पूरा सैटिस्फाई अच्छे थरे आसी आपण निहाती एमती ट्राई गुडे करंतु तो आपण मानु वीडियो बर्तमान केमते लागला आपण निहाती कमेंट सेक्शन जणांतु एवं शेयर करंतु सब्सक्राइब करंतु तो आज का ब्लॉग एट थिला तो शेष होउची पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे तो सेति में रहिली जय जगन्नाथ।